बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम हिजामा करने लगे हैं फेस के हवाले से और चेस्ट के हवाले से। अभी जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इस मौसम में थोड़ा सा नज़ला ज़ुकाम लोगों को ज़्यादा रहता है, तो उसके हवाले से आज हम हिजामा करने लगे हैं। देखें किस तरह होता है हिजामा। सबसे पहले हम उस जगह को साफ़ करेंगे जहाँ हमने हिजामा करना है। सारी चीज़ें डिस्पोजेबल होती हैं और हम लोग की खास बात ये है कि हम इसमें सर्जिकल ब्लेड इस्तेमाल करते हैं। आमतौर पर सर्जिकल ब्लेड देखने में नहीं आता, लोग इस्तेमाल नहीं करते, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी खासियत है कि हम लोग सर्जिकल ब्लेड से हिजामा कर रहे हैं। दो से 3 मिनट के लिए हम इसको वैक्यूम होने के लिए छोड़ देंगे। अभी हम कप हटाने लगे और ये देखिए हम सर्जिकल ब्लेड है जो कि इस्तेमाल करने लगे। अभी बिल्कुल फ्रेश, हर चीज़ फ्रेश इस्तेमाल करते हैं। ये जो फेस के पॉइंट्स हैं ये हम साइनसिस के अलावा ये जो अमूमन टीनेजर्स को जो एक्ने निकल रही होती है उसमें भी कर रहे होते हैं। अल्लाह की फजल से उसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा देता है। ये हम दोबारा कप्स लगाएंगे, इसमें जो है हमारा जो फासिद खून है, जो हिजामा में जो फासिद टॉक्सिक ब्लड आता है, इसमें वो जमा होना शुरू हो जाएगा इंशाल्लाह। तो जो निशान वगैरह ये अल्लाह की फजल से 2 से 3 दिन बिल्कुल क्लियर हो जाते हैं और चले जाते हैं निशान। कप हटने की वजह ये कि बहुत जेंटल प्रेशर दे रहे हैं, इसमें बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं दे रहे ताकि बहुत ज़्यादा प्रेशर कपने के भी निशान फेस पे ना आए। देखें अभी हम ब्लड आना रुक गया है, तो अभी हम कप्स हटा के एक दफ़ा दोबारा लगाएंगे ताकि बाद में जो है ब्लीडिंग ना हो। और दूसरा उसका फ़ायदा ये होता है कि उस पॉइंट को हम मुकम्मल तौर पर क्लियर करते हैं। तकरीबन सारे कप्स दोबारा हटा के दोबारा लगाएंगे। जो कट्स लगाए हैं वो बिल्कुल हल्के हैं, इतने हल्के हैं कि आपको कैमरे में भी नज़र नहीं आएंगे। ये देखिए आपकी जो नाखून के बराबर ही हैं और ये इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से 1 से 2 दिन में बिल्कुल क्लियर हो जाते हैं। फेस का निशान बहुत जल्दी चला जाता है। अब जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि ये तकरीबन हिजामा अल्हम्दुलिल्लाह हमारा कंप्लीट हो गया है। प्रोसीजर में टोटल जो है 15 से 20 मिनट 25 मिनट
सुकून से हो जाता है अल्हम्दुलिल्लाह। दूसरा ये कि ये बिल्कुल ही आप समझ लें कि इसमें मामूली सा दर्द होता है, बल्कि ना होने के बराबर दर्द होता है। आप देखें, आपने तासुरात से देखा होगा कि हमारे इन भाई साहब को तकलीफ़ नहीं हुई होगी कट्स लगते वक्त भी अल्हम्दुलिल्लाह। और आप लोगों में से जो लोग हिजामा करवा चुके हैं वो इस चीज़ को बखूबी जानते हैं। अक्सर आप लोगों ने देखा होगा कि एंटीसेप्टिक के तौर पे हिजामे में जो है शहद को इस्तेमाल किया जाता है, जिससे फ़ौरन अल्लाह की फजल से कट्स फ़ौरन हील हो जाते हैं। ये देखिए, ये हम शहद लगा रहे हैं और इंशाल्लाह ये इससे फ़ौरन सही हो जाएगा। ये देखें, ये इनका हिजामा हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। जो है ये भाई के कमर के पॉइंट्स करने लगे हैं, जिसमें से बहुत ज़्यादा पॉइंट्स नहीं कर रहे थे फ़िलहाल, वैसे तो कर सकते हैं ज़्यादा भी। अभी जो है हम इनके दो सुन्नत के हवाले से पॉइंट्स कर रहे हैं और कमर के दर्द के हवाले से ये पॉइंट्स कर रहे हैं। देखिए, पहले सबसे पहले वैसे ही हमें जगह को साफ़ किया, उसके बाद जो है हम उस जगह पर कप्स लगा रहे हैं। और वही बात है कि कप्स को हम 4 से 5 मिनट के लिए छोड़ देंगे वैक्यूम होने के लिए। का टाइम जो है वो ले लिया है वैक्यूम के लिए। तो अब हम कप हटा के तो अब जो है हम इस पर हल्की सी ऑयलिंग करते हैं। उसका फ़ायदा ये होता है कि एक तो दर्द का एहसास बहुत कम हो जाता है। हम इसको दोबारा के लिए छोड़ देंगे। अभी हम आपको वीडियो में दिखाएंगे कि इसमें किस तरह ब्लड जो है वो जमा होना शुरू हो जाता है। अब हम इन कप्स को इंशाल्लाह 4 से 5 मिनट बाद हटा देंगे। ये देखिए, अब हम ये कप हटाने लगे हैं क्योंकि इसमें अब आ चुका है, काफ़ी ब्लड आना रुक गया है, तो हम इसको हटाने लगे हैं। जैसा कि आपसे पहले भी जिक्र किया था कि ये सुन्नत के पार्ट्स होते हैं, ये यूजली
हर किसी मतलब सुन्नत के हवाले से भी करवाए जा सकते हैं। उसके अलावा भी काफ़ी चीज़ें कवर कर रहे होते हैं। हदीस में आता है कि 70 से ज़ायद बीमारी में रिकमेंडेड है ये पॉइंट्स। अब हम फिर 4 से 5 मिनट के लिए छोड़ देंगे। इस दौरान आपको बता दें कि मेरा नाम हाकिम अली है और तकरीबन 9 से 10 साल हो गए इसी फील्ड से वाबस्ता हूँ। अगर आप लोग भी मेरी खिदमत लेना चाहते हैं तो मेरा क्लिनिक विज़िट करें और होम सर्विस भी है हमारी। इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से आप इस तजुर्बे से बहुत फ़ायदा हासिल करेंगे। आप जो है मेरा क्लिनिक सर्च कर सकते हैं गूगल से, हाकिम हिजामा के नाम से, और ये है हबीब यूनिवर्सिटी मुस्लिम ब्लॉक 9 में। मज़ीद जो है क्लिनिक का नंबर और ईमेल वगैरह आपको डिस्क्रिप्शन में भी इंशाल्लाह मिल जाएगा। अब हम ये कब हटाने लगे हैं फाइनली, इनका हिजामा हो गया इंशाल्लाह। अल्लाह के हुक्म से इनको बहुत ज़्यादा रिलैक्सेशन भी फील होगी। इनका जो दर्द वगैरह, बाकी जो हमने इनके एक्ने के हवाले से पॉइंट्स किए इंशाल्लाह, साइनसेस के हवाले से जो पॉइंट्स किए थे इंशाल्लाह इनको उसमें भी काफ़ी बेहतरी महसूस होगी। तो इस तरह होता है हिजामा। ये इनका बहुत एक कंफर्टेबल वे में अल्हम्दुलिल्लाह हिजामा हो गया। आप लोग भी करवाना चाहें तो आप रब्ता कर सकते हैं। वीडियो में क्या है?